कहानी। नन्हा खरगोश और जादुई गाजर। हरे भरे जंगल में एक नन्हा खरगोश रहता था। उसका नाम था मिन्नी। मिन्नी बहुत चंचल था, लेकिन थोड़ा आलसी भी। उसे सबसे ज्यादा गाजर खाना पसंद था। एक दिन मिन्नी को पेड़ों के पीछे एक चमकती हुई सुनहरी गाजर मिली। उसने खुशी से कहा, वाह, इतनी बड़ी गाजर! आज तो मजा आ जाएगा। लेकिन जैसे ही उसने गाजर को छुआ, गाजर बोल उठी, मिन्नी, मैं साधारण गाजर नहीं हूं, मैं जादुई गाजर हूं। अगर तुम मेहनत करोगे तो मैं तुम्हें रोज नई नई ताकतें दूंगी। मिन्नी हैरान रह गया। अगले दिन गाजर ने कहा, आज जंगल के सारे बच्चों को दौड़ में मदद करो। मिन्नी ने थोड़ी मेहनत की और खरगोश दोस्तों को दौड़ाने में मदद की। उसी रात जादुई गाजर ने उसे तेज दौड़ने की ताकत दी। दूसरे दिन गाजर ने कहा, आज गिलहरी की खोई हुई अखरोट ढूंढ कर लाओ। मिन्नी ने मेहनत की और अखरोट ढूंढ दिए। उस रात गाजर ने उसे ऊंचा कूदने की ताकत दी। धीरे धीरे मिन्नी समझ गया कि असली ताकत मेहनत और मदद करने में है। जादुई गाजर मुस्कुराई और बोली, अब तुमने सीख लिया है। अब तुम्हारे भीतर हमेशा हिम्मत और दया की ताकत रहेगी। उस दिन से मिन्नी न सिर्फ जंगल का सबसे फुर्तीला खरगोश बना, बल्कि सबका प्यारा दोस्त भी। संदेश: मेहनत और मदद से हमें सच्ची ताकत मिलती है।